हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक इन अनदर वीडियो ऑफ इंग्लिश क्लासेस। आप अजय कुमार पाल, असिस्टेंट टीचर ऑफ रामकृष्ण विवेकानंद विद्या मंदिर। टुडे आई हैव ब्रॉट अ ब्यूटीफुल पोएट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर फॉर क्लास सिक्स। इन दिस वीडियो टुडे वी विल डिस्कस अबाउट एन अमेरिकन पोएट्री ऑफ इंग्लिश लिटरेचर। सो लेट्स बिगिन स्टूडेंट्स। फर्स्ट ऑफ ऑल we will know about this chapter. This chapter is the second chapter of English course book, and the name of the chapter is The People of Stairs. This poem is written by Audrey Nurse. Students, first of all we will know about the poet. The name of the poet is Audrey Nurse. Audrey Nurse was an American poet. He wrote many poems in his life. He was born in 1902 and he died in 1971. Students, Audrey Nurse was a well-known poet of America. He did many things in his life, just like in advertising, teaching, selling, etc. But after so many years, he was devoted to write and study the English literature. So we can say Audrey Nurse was a well-known poet of America. Now, students, we will know about the warm-up. Already the warm-up is given in your book. You have to share your feelings about your neighbors. Suppose that your neighbors who always disturb you by doing something, noisy activity, just like parties, dance, celebrations, etc. So you have to share your feelings about your neighbors. How do they disturb you? How do they manage your life and how we behave with our neighbors? So you have to write your feelings about your neighbors. Now, the difficult word meanings of this chapter. Students, you all know that the difficult word meanings of this chapter is already sent by the PDF notes. So you can learn, you can write for your future upcoming exam. So learn the word meanings. Students, after this we will know the introduction of the chapter. You already know that the name of the poet is The People of Stairs, and the meaning of this poet is the people, yani log, of stairs means upri manzil par, and we can say log jo upri manzil par rehte hain. Ab jante ho ki in a big apartment, bade bade gharon mein log ऊपरी मंजिल पर आते हैं, नीचे मंजिल पर आते हैं, बट एक दूसरे का ख्याल नहीं रखते हैं। तो इन दिस पोएट्री वी विल नो अबाउट द पीपल हु लीव अपस्टेयर्स, यानी वे लोग जो ऊपरी मंजिल पर रहते हैं। द चैप्टर इज बेस्ड ऑन सोशल इश्यूज, एंड इन दिस चैप्टर द पोएट टेल्स अबाउट द नेबर्स प्रॉब्लम्स। इस पोएट्री में कवि जो है ऑडे नास वो पड़ोसियों की समस्या को बताया है। नाउ द थीम ऑफ दिस चैप्टर इज सोशल बिहेवियर्स विद नेबर्स, यानी जो सोसाइटी है वह कैसे अपने पड़ोसियों के साथ बिहेव करता है। दिस चैप्टर वी विल नो अबाउट दिस। स्टूडेंट्स, बिफोर एक्सप्लेनिंग दिस पोएट्री आई वांट टू से समथिंग। इन दिस पोएट्री द पोएट इज अ मेटाफर। द पोएट इज अ मेटाफर। डू यू नो अबाउट मेटाफर? मेटाफर मीन्स रूपक अलंकार, यानी इट्स अ फिगर ऑफ स्पीच। इन दिस पोएट द पोएट इज अ मेटाफर हिमसेल्फ, वो खुद मेटाफर है। मेटाफर का मतलब होता है कि जो व्यक्ति एक दूसरे को इमेजिन करके अपनी बातों को शेयर करता है और वह खुद नरेटर बन जाता है। तो इन दिस पोएट्री द पोएट इज a metaphor, the poet is a narrator who describes the poem. Now, let's begin. I'm going to explain the poet. The poet is, the people of the stairs all practice ballet. Their living room is a bowling alley. Students, the poet tells in this poet ki log jo upri manzil par rehte hain ve sabhi हमेशा डांस प्रैक्टिस करते हैं। बैलेट मींस क्या होता है? डांस, यानी जो लोग ऊपरी मंजिल पर रहते हैं कि
पर, तो कवि जो है वह खुद एक कंपार्टमेंट में रहता है और वह नीचे रहता है और जस्ट उसके ऊपर एक फैमिली रहता है। उन लोगों का काम होता है लोगों को केवल डिस्टर्ब करना। तो वे लोग जो ऊपरी मंजिल पर रहते हैं वे हमेशा क्या प्रैक्टिस करते हैं, डांस प्रैक्टिस करते हैं। अब समझ सकते हैं कि जो व्यक्ति छत पर ऊपर डांस कंटिन्यू करे, जो व्यक्ति नीचे रहेगा कितना डिस्टर्ब होगा, आप समझ सकते हैं। सेकंड है, देयर लिविंग रूम इज अ बॉलिंग एली, मींस क्या होता है, अ नैरो पैसेज, यानी संकीर्ण गली, संकीर्ण जगह, पतली सी, यानी उनका रहने वाला जो कमरा है वह ऐसा लगता है कि वह एक गली है, मतलब पूरे सामानों से क्या होता है, भरा रहता है। Their bedroom is full of conductor tools. जैसे हम जानते हैं कभी हम किसी ट्रिप्स पर या टूर पर जब हम जाते हैं घूमने फिरने के लिए तो अपने साथ बहुत तरह के सामान लेके जाते हैं, जैसे खेलने वाला वस्तु, खाने वाला वस्तु, ड्रेस एक्सेट्रा। तो उनका जो बेडरूम है ऐसा लगता है कि पूरे सामानों से क्या होगा है, भरा होगा। Their radio is louder than yours. जैसे हम सभी टेलीविज़न पर न्यूज़ देखते हैं या फिल्म देखते हैं, कुछ भी देखते हैं, तो हम कम वॉल्यूम करके हम क्या करते हैं, देखते हैं, लेकिन वे लोग क्या करते हैं, उनका जो रेडियो का वॉल्यूम होता है हम सभी आम जन लोगों से ज़्यादा, यानी कभी के ऊपर ऊपरी मंजिल पर जो पड़ोसी रहते हैं वे जब भी कोई टेलीविज़न या कोई भी आवाज़ जब करते हैं तो जोर जोर से वो क्या करते हैं, बजाते हैं। दे सेलिब्रेट वीकेंड्स ऑल द वीक, और ऐसा एक दिन नहीं होता है, हर सप्ताह के अंत में वे ऐसा सेलिब्रेट करते हैं। क्या क्या करते हैं, तो हमेशा डांस प्रैक्टिस करते हैं। उनका जो लिविंग रूम है ऐसा लगता है कि वह बॉलिंग एली है, यानी पूरे कली है, और उनका बेडरूम जो है लगता है वो सारे सामानों से भरा हुआ है, और उनका जो वॉल्यूम होता है रेडियो की आवाज़ जो होती है वह आम लोगों से क्या होती है, ज़्यादा होती है। और वे हर सप्ताह ऐसा करते हैं, When they take a shower, your ceiling leak. यानी वे ऐसा डांस करते करते, enjoy करते करते, जब ये shower करते हैं फवारा को, जब हम स्नान करते हैं तो डांस करते हुए जाते हैं, और ऐसा लगता है कि वह इतना चिल्लाते हैं, इतना नहाते हैं कि नीचे वाला जो सीलिंग है लगता है लीक करने लगेगा, पानी गिरने लगेगा। Now students, next line, they try to get their parties to mix by supplying their guests with pogo sticks. Next क्या करते हैं, जब भी वे पार्टी जब करते हैं तो बहुत तरह के लोगों को वहाँ बुलाते हैं और मिक्सअप करके पार्टी करते हैं, और अपने अपने गेस्ट को क्या देते हैं, पोगो स्टिक्स। अब समझ सकते हैं कि कमरा है, एक घर है, और सारे लोग पोगो स्टिक के द्वारा क्या कर रहे हैं, पार्टी कर रहे हैं, खेल कर रहे हैं, तो कितना नॉइज हो रहा होगा और पोएट कितना डिस्टर्ब हो रहा होगा। एंड वेन देयर फन एट लास्ट अवेट्स, I might love the people upstairs more if only they live on the another floor. यानी जब ये लोग ऐसे पूरे घूम घूम के जब वो पार्टी करते हैं, घूमते हैं, तो I might love the people upstairs more. तो कभी कहता है कि मैं उन लोगों को बहुत प्रेम करता, काश if only they live on another floor. लास्ट में कभी विश करता है कि मैं उनको बहुत प्रेम करता, काश वे दूसरे फ्लोर पर चले जाते। तो इस पोएट्री के माध्यम के द्वारा पोएट बताना चाहता है कि जो नेबर्स होते हैं वे कैसे एक दूसरे का ख्याल ना रखते हैं, जिसके चलते बहुत तरह की समस्याएं होती हैं। इन दिस चैप्टर वी कैन लर्न फ्रॉम दिस चैप्टर एंड द मोरल ऑफ दिस चैप्टर इज वी शुड केयर अबाउट आवर नेबर्स, कि हमें अपने पड़ोसियों का ख्याल रखना चाहिए। वी मस्ट रिस्पेक्ट एंड बिहेव जेंटली विद आवर नेबर्स, कि हमें उनका आदर करना चाहिए और उनके साथ विनम्र रूप से व्यवहार करना चाहिए। एंड मोस्टली द मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑफ दिस पॉइंट ऑफ दिस चैप्टर इज अपर क्लास एंड लोअर क्लास को भी दिखाया गया इस चैप्टर में। सो स्टूडेंट्स, टेक केयर एंड बी सेफ एंड स्पेंड योर टाइम इन लर्निंग। थैंक यू।